हेलो गाइस। आज हमारा शो लखनऊ में है। अभी हम हैं ताज एक्सप्रेस वे पे और दिल्ली से जो लखनऊ फ़्लाइट जानी थी वो कैंसिल हो गई है, इसलिए हम बाई रोड जा रहे हैं लखनऊ शो पर। ये देखिए। तो गाइस होटल आ गए हम लोग, हयात लखनऊ। तो गाइस चलते हैं अपने रूम में, रूम चेकिंग करते हैं। तो गाइस होटल आ गए हम लोग, लखनऊ हयात। ये रूम है। लाइट ऑन करते हैं। ये लाइट ऑन हो गई है, अब देखिए। बाहर का व्यू देखते हैं कैसा है। कुछ दिखाई नहीं दे रहा होगा। चलिए वॉशरूम दिखाता हूँ आपको रूम का। गाइस ये है वॉशरूम। तो गाइस मुझे लग रही है भूख, मुझे जाना है साउंड चेक पे। मैं खाना ऑर्डर करता हूँ अपने लिए। ओके। तो गाइस खाना आ गया है, खाना खाते हैं। ये है बिरयानी, ये है जूस, ये सलाद। तो गाइस खाना खा के मिलते हैं साउंड चेक पे। ओके बाय। तो गाइस हमारा शो आज लखनऊ है। गाइस आज हमारा शो लखनऊ में, साउंड चेक में है।